मौत जिंदा लोगों के लिए गम और मरने वालों के लिए निजात है। मेरा रब फरमाता है कि हर नफ्स को मौत का जायका चखना है और उसी की जानिब लौटना है। एक माँ का मकाम इस कदर बुलंद है कि जिसके लिए पैगंबर अकरम की हदीस शरीफ है, अगर जन्नत चाहते हो तो अपनी माँओं के कदमों तले तलाश करो। हमारी ये दुनियावी जिंदगी फानी है, वक्त पूरा होने पर हमें रब की जानिब लौटना है और वही हमारी आखिरी और पुरसुकून मंजिल है। इंशाअल्लाह वहाँ भी हम सब साथ होंगे जिस तरह यहाँ साथ हैं। अल्लाह हमें दुनिया